हरियाणा के कुरुक्षेत्र में एक अजीब मामला सामने आया है। यहाँ एक शख्स ने पुलिस को सबक सिखाने के लिए पुलिस थाने में ही चोरी कर डाली। जी हाँ, पेहोबा थाने में बीती रात कुलदीप कुमार नाम का एक शख्स दाखिल हुआ और बड़ी सफाई से उसने थाने में काफी सामान चोरी किया और फिर फरार हो गया। कुलदीप अपने साथ पुलिस की वर्दी, एसएचओ का लैपटॉप, एसएचओ की घड़ी और कई जरूरी फाइल और दस्तावेज ले उड़ा, जिसके बाद सुबह कुलदीप ने खुद ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस पूरे मामले से पर्दा उठाया। कुलदीप का कहना है कि उसने ये सब इसलिए किया क्योंकि वो पुलिस के आलाधिकारियों को ये साबित करना चाहता था कि पुलिस किस हद तक लापरवाह हो चुकी है। कुलदीप का कहना है कि जब पुलिस खुद के थाने की ही सुरक्षा नहीं कर सकती तो जनता की सुरक्षा कैसे करेगी। पुलिस ने कुलदीप के खिलाफ मामला तो दर्ज कर लिया है, मगर इस मामले में पुलिस कुछ भी कहने से बच रही है। लैपटॉप है और सीढ़ियां हैं, तो ये सामान आपको दिखा रहे हैं, पुलिस की वर्दी, घड़ी, फाइलें और दस्तावेज, जिसे अचानक से ही यहां से चोरी कर लिए गए थे और बाकायदा बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारी बात कबूल कर ली गई, लेकिन कहीं ना कहीं इसको लेकर सवाल खड़े हो गए हैं। चलिए अब आपको दिखाते हैं चोरी के वक्त का लाइव वीडियो। दरअसल चोरी करने वाले युवक ने चोरी करते वक्त खुद ही वीडियो भी बनाया और जिसमें वो पुलिस के आलाधिकारियों को पेहोबा थाने के पुलिस कर्मियों की लापरवाही का सबूत देने की बात कर रहा है। कमरे में हूं, रात को चोरी कर रहा हूं, आप देखो। भाई साहब, मेरी मजबूरी है रात को लाइट बंद करके चोरी करना। क्यों? मैं इसे सबको बताना चाहता हूँ। ये किस ड्यूटी पे है? जो बड़े कमरे की ड्यूटी, बाइक किसकी ड्यूटी? मैं सब सारे कागज ढाक ले जाऊंगा, फिर एसपी साहब को पूछूंगा मैं। ठीक है? ओके भाई साहब, मैं सच पे हो गए कमरे में हूँ, रात को चोरी कर रहा हूँ, आप देखो। भाई साहब, मेरी मजबूरी है रात को लाइट बंद करके चोरी करना। क्यों? मैं इसे सबको बताना चाहता हूँ। ये किस ड्यूटी पे है? जो बड़े कमरे की ड्यूटी, बाइक किसकी ड्यूटी? मैं सब सारे कागज ढाक ले जाऊंगा, फिर एसपी साहब को पूछूंगा मैं। ठीक है? ओके भाई साहब। तो थाने से वर्दी चोरी की लाइव वीडियो। कई दिन से चोरी चकारी की कई घटनाएं हो चुकी हैं, जिसमें खुद मेरी गाड़ी का शीशा तोड़ के पैसा ले गए हैं और जिसकी मैं रिपोर्ट भी लिखवाई थी। और मैं लोगों को जागरूक करने के लिए मैंने ये ठीक किया है भी लोगों को दिखाऊं, जब थाने वाले अपनी सुरक्षा नहीं कर सकते तो पब्लिक की सुरक्षा क्या करेंगे। क्या किया आपने रात? मैं थाने में गया, पहले वीडियो बनाई, वीडियो मेरे पास है, विद वीडियो में एसएचओ के कमरे में भी गया, वहां से सामान भी लिया और मेरी इच्छा थी मैं सामान लेके वीडियो बना के सुबह एसपी साहब के पास भेजूंगा, वो सामान उनको दे दूंगा।